નમસ્કાર દર્શક મિત્રો લોક સામના ન્યૂઝમાંથી હું ભારતી સોલંકી આપનું હાર્ડિક સ્વાગત કરું છું હવે જોઈએ અમદાવાદથી અમારા રિપોર્ટર સંજીવ રાજપૂત સાથે આજના મુખ્ય સમાચાર આજકાલ સંગીતમાં એક શબ્દ વધુ જોવા મળી રહ્યો છે ડોબલી સાઉન્ડ જેનો અર્થ આવે છે એવું સંગીત જ્યાં તમે બેઠા હો ત્યાં વિવિધ સંગીત અદેશ સાધનનો અનુભવ પ્રસ્થાપિત કરે અને તમને આનંદિત અનુભવ આપે હાલમાં ડોબલી ચલણ ખૂબ જ જોવા મળી રહ્યું છે સિનેમા હોય કાર હોય કે ઘર હોય ડોબલી સાઉન્ડે એક પોતાની આગવી ઓળખ ઉભી કરી છે અમદાવાદ ખાતે આવેલ ડોબલી ઓટોમોસ મ્યુઝિક સ્ટુડિયો કલાકારો ક્રિએટર્સ માટેનો માર્ગ ખોલે છે જ્યાં કલાકારો લોકોને ગમે તેવા સાઉન્ડમાં સંગીત સાધનો દ્વારા પોતાના ગીતોને બનાવે છે એમ ટીવી ના હસ્ટલ શાહી એ પોતાનું પ્રથમ ગીત અહીં રેકોર્ડ કર્યું છે આ આયોજિત કાર્યક્રમમાં સમીર શેઠ ડોબલી ડિરેક્ટર માર્કેટિંગ ઇન્ડિયા જયરાણા ડોબલી માર્કેટિંગ નિર્મલ કપાસ બોક્સ સ્ટુડિયો راક શેઠી સ્થાપક કંપાસ બોક્સ સ્ટુડિયો સિહાઈ એમ ટીવી હસ્ટલ અને આચાર્ય સંગીત નિર્માતા

लोग हमारी बातचीत सुन रहे हैं कि हम अहमदाबाद को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और अहमदाबाद शहर अहमदाबाद का कल्चर अहमदाबाद का ट्रेडिशन कैसे ऊपर लेकर जा रहे हैं ज्यादातर शूटिंग की ज्यादातर शूटिंग ये ओल्ड सिटी साइड है इंडिया पोस्ट के साइड थोड़ा शूट किया हुआ है थोड़ा मोहम्मदपुरा शूट किया हुआ है थोड़ा हमने जिबर फ्रंट के आसपास शूट किया हुआ है और थोड़े थोड़े बहुत बाइक्स हमने दिल्ली में भी लिया अहमदाबाद को क्यों पसंद किया है अहमदाबाद को पसंद किया क्योंकि यहाँ पे पला बड़ा यही शहर ने मेरे को राब सिखाया यही शहर की वजह से मैं कल्चर सीखा सीखाऊँ यही शहर की वजह से मैं अपने आपस के साथ बड़ा हुआ हूँ यहाँ ही तो मैं वो लोगों के माइंड को देख पाया और वही सिमिलर के के लोगों साथ मैं काम कर रहा तो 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 काफी काफी डिफिकल्ट था काफी ज्यादा प्रेशर होता है बट काफी क्रिएटिव जर्नी रही मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस और स्ट्रेंथ आया कि मैं दस पंद्रह गाने चार महीने के अंदर एक कमरे में बिठा दो मेरे को लॉक करके तो मैं बना सकता हूँ और यही करना आता है यही करते रहेंगे तो बहुत सारे दिग्गज कलाकारों को मिला वहाँ पे बहुत uh, सीखने को मिला उन सब से आई गॉट टू शेयर स्टेजेस विद रफ्तार इक्का सुनी चौहान बादशाह एंड लॉर्ड ऑफ अदर रैपर्स रेपर लॉर्ड ऑफ आर्टिस्ट फ्रॉम बॉलीवुड एंड अठारह अठारह बीस बीस घंटे का शूट होता था काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता था लेकिन इन दी एंड जब मैं बाहर आया मैं एज अ न्यू आर्टिस्ट बाहर आया आई वॉज रेडी टू डील विद द विद्लम्स और मेरे को बस इतना था कि हाँ मेरे को पता है कि म्यूजिक से मेरी रोटी चल सकती है मेरा गुजारा हो सकता है और काफी अच्छे से जा रहा है लाइफ इज़ डिफरेंट लोग पहचानते हैं लोग बहुत प्यार देते हैं लोग गाने सुनते हैं लोग शोस पहनते हैं और बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है इस शहर से भी और बाहर पूरे देश से भी तो काफी इंटरेस्टिंग जर्नी रही थी। अवे तो... फरी मरे शो एक नवा समाचार साथ है त्याग सुधीर जोतरा वो लोग सामना न